मेरा नाम मोहम्मद रोशन है। मैं रहीम कोट मुज़फ़्फ़राबाद से आया हूँ। मुझे मोरों का प्रॉब्लम था तकरीबन 1.5 साल से। तो बहुत से अस्पतालों में मैं गया हूँ, लेकिन मुझे आराम नहीं आया। तो आज इस अस्पताल में मैं आया हूँ CPT। इसमें इन्होंने जदीद टेक्निक के ज़रिए मोरे दुरुस्त किए हैं। तो इंशाअल्लाह अब मैं बहुत बेहतर हूँ। तो मैं लोगों से भी ये गुज़ारिश करूँगा कि वो इस अस्पताल में आएँ। जिनको मोरों या कमर का प्रॉब्लम है वो इस अस्पताल में आएँ और यहाँ बहुत अच्छा इलाज होता है।